जब भी हम उंगलियां चटकाते हैं, लोग बोलते हैं, ऐसा मत कर, गठिया हो जाएगा। पर सच में ऐसा होता है क्या? चलो अब सुनो, साइंस क्या कहता है। जो आवाजें आती है ना, वो हड्डियां नहीं टूट रही होती। वो तो बस गैस के छोटे छोटे बुलबुले होते हैं जो जोड़ों में फटते हैं। एक डॉक्टर ने 60 साल तक हर दिन एक ही हाथ की उंगलियां चटकाई, दूसरा हाथ कभी नहीं चटकाया। अंत में देखा, दोनों हाथ एकदम ठीक, ना कोई दिक्कत, ना कोई बीमारी। तो जब तक ये किसी को चिढ़ा नहीं रहा, आराम से चटकाओ,